Assalamu alaikum students, how are you all? Hope you all are fine and safe. My name is Miss Noreen and I will teach you English. I hope you all are ready for your English lecture. Today we are going to start our lecture with a small and short video. Let's begin to watch a video. Because we have a long and a short digraph. Now let's look at the long oo sound. Z, oo, zoo. Let's try that again. Z, oo, zoo. Good job. Let's try the next word. Moon. Let's sound it out again. Moon. Have you ever seen the moon in the sky? Food. Food. My favourite. Let's look at another word. Spoon. Let's try that again. Spoon. You use your spoon to eat your cereal. Let's look at the short wood. Let's try that one more time. Wood. Good job. Let's try another word. Book. Shall we try that one more time? Book. Well done. I bet you can find some of these words in a book. Let's look at the last word. Foot. One more time, everyone. Foot. Well done. Now students, very interesting video. You watch a video, I think you understand our topic. Our topic is phonics. Phonics, double E and double O sound, मतलब E and O sound. E O sound. आज हम रीड करेंगे. आज का हमारा टॉपिक है phonics. ठीक है, phonics. हमारा टॉपिक है E and O sounds. Okay, let's begin our lesson now. Look at here. ओ, डबल ओ मतलब जब हम यहाँ पर डबल ओ लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे डबल ओ लिखेंगे तो आएगा ओ. डबल ओ को जब हम साउंड करेंगे तो ओ साउंड आएगा. जैसे फू फू ऊ ठ फूट, लाइक बन गया फूट. देन र ओ ट रूट. ओ मून. cool, फूल. ये देखिए यहाँ पे आपको मैंने सम वर्ड्स रीड करके बताए हैं, ठीक है. उनमें देखें फ की साउंड आ रही है, एफ की साउंड आ रही है फ, ओ की डबल ओ की साउंड ओ, एंड देन एल टी की साउंड ट्र, फूट. ठीक है, फूट. ये आपने बहुत ही अपने वो जो वॉइस है उसको लाइट रख के बोलना है, ठीक है. ऐसे नहीं कि हार्डली बोलें फ, ऐसे नहीं फ, आहिस्ता से बोलेंगे तो फिर ये हमारा साउंड आएगा. ओके, ये हो गए हमारे
ओ साउंड, ठीक है। अब हम सम वर्ड्स को देखें आगे आगे। देखें, फू ऊ ट फुट, यहाँ पे लिखा है फुट, फुट मीन पाउंड, ठीक है। यहाँ पे हमने फर्स्ट वर्ड लिखा। नेक्स्ट वर्ड रू ऊ ट रूट, मतलब यहाँ पे हमने रूट देखा, ठीक है बेटा। रूट, रूट मीन जड़, यहाँ पे आपको शो हो रही होंगी नीचे जड़ें, मतलब किसी भी प्लांट या ट्री की जो होती हैं रूट्स होती हैं, जड़ होती हैं, उसको हम बोलते हैं, ओके। नेक्स्ट वर्ड मून मून, मतलब यहाँ पे ये देखें मुंह, एम जो है अपने मुंह के अंदर रख के बोलेंगे हम, मुंह, ठीक है। मून, मतलब हम अपने मुंह के अंदर रख के एम और एन बोलेंगे तो ये बन जाएगा मून। मून, यहाँ पर आपको 2 पिक्स शो करवाई गई हैं मून की, एक हाफ मून की है और एक फुल मून की है, ओके। नेक्स्ट चलते हैं, खू, सी का साउंड देखें, खू, के का साउंड आ रहा है ना, के बोलते हैं जैसे हम, खू ऊ ल कूल, मतलब ठंडा, कूल मीन ठंडा। यहाँ पे देखें आपको आइस दिखाई गई है जो कि कूल मीन ठंडी होती है, ओके। नेक्स्ट वर्ड फू ऊ ल फूल, मतलब फूल बन गया। फूल मीन होता है बेवकूफ़, यहाँ पे मतलब जो अक्लमंद नहीं होता है ना, यहाँ पे एक फूल मतलब आपको कार्टून दिखाया गया है जो कि अक्लमंद नहीं है, बेवकूफ़ है, ओके बेटा। ये हो गए हमारे सम वर्ड्स ओ साउंड के, ओ, ठीक है, ओ साउंड के। नेक्स्ट चलते हैं अपना ई साउंड, ठीक है। यहाँ पर आपके पास 2 वर्ड्स हैं, ठीक है बेटा, डबल ई। जब हम 1 ई को कॉल करते हैं, ठीक है, एक ही लिखते हैं तो उसको हम बोलते हैं अ, ठीक है, अ। तो एक ई की साउंड होती है अ, लेकिन जब हम डबल ई राइट कर लेते हैं तो वर्ड बन जाता है ई, ठीक है, तो वर्ड बन जाता है ई। 1 ई की साउंड होती है अ, तो जब डबल ई लिखा जाता है तो साउंड बन जाती है ई। तो यहाँ पे हमारे पास सम वर्ड्स हैं, देखिए एफ का साउंड मैंने आपको बताया था, फ ई ल फील, ठीक है, ये हमारा फील वर्ड बन गया। देन व ई ख वीक, देन है स ई ड सीड, ग्री ग्री, ठीक है, जी और आर को मिला के पढ़ेंगे, ग्री ई न ग्रीन। फ, एफ और आर को मिला के पढ़ेंगे, फ्र ई फ्री, ओके। यहाँ पर हमने वर्ड्स पढ़े हैं फील, वीक, सीड, ग्रीन, फ्री, ये हमारे सम वर्ड्स थे। अब हम इन वर्ड्स को देखते हैं। नेक्स्ट फ ई ल फील, देखिए यहाँ पे फील का मतलब आपको बता रहे हैं टच, मतलब जिसको हम बोलते हैं ना, ये देखें हैंड्स का दिखाया गया क्योंकि हम हैंड से ज़्यादा चीज़ें फील करते हैं। थिंग सॉफ्ट है, हार्ड है, ओके, ठीक है, या जैसे भी है, मतलब कोई भी चीज़ है जिसको हमने मतलब फील करना है वो हम हैंड से करते हैं और फिर हमें पता चलता है वो थिंग सॉफ्ट है या हार्ड है, ओके। नेक्स्ट चलेंगे, व ई ख वीक, ठीक है, वीक, वीक ये है डेज ऑफ वीक, तो हम यहाँ पे पढ़ेंगे सैटरडे, ठीक है, सैटरडे। यहाँ पे डे की जो साउंड है ड आएगी, ठीक है, ड, मतलब वाई की साउंड नहीं आएगी, जस्ट हम बोलेंगे ड, ठीक है, ड। तो हम यहाँ पे बोलेंगे सैटरडे, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे। यहाँ पे डी एंड एस, मतलब जो वेंसडे वर्ड है, वेंसडे में डी एंड एस वर्ड साइलेंट है और हम पढ़ेंगे वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे, ठीक है, डे, वाई को इसे ज़ोर से नहीं पढ़ना, ड, ठीक है, डे वर्ड को बहुत लाइट से लेके चलना, डे, फ्राइडे, ठीक है। ये हमारे हो गए डेज ऑफ वीक। ये वीक का मतलब होता है एक हफ्ता, मतलब हम जिसे बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, स ई ड सीड, सीड मीन बीज। यहाँ पे आपको बीज की पिक्स दिखाई गई हैं, मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ सीड्स शो किए गए हैं, ओके। नेक्स्ट ग्रीन, ग्रीन, ग्रीन मीन सब्ज, ये भी आपको एक वर्ड दिखाया गया है। तो स्टूडेंट्स, अब आप आज आपने फोनिक्स में सम वर्ड्स की साउंड सीखी और जो मेन साउंड हमने सीखा वो ओ ई साउंड सीखा, ठीक है, ओ डबल ओ डबल ई, ठीक है, 1 ई की साउंड अ एंड डबल ई की साउंड ई और डबल ओ की साउंड ओ, तो ये हमने आज सीखे। तो
लेट्स हम स्टार्ट करते हैं अपना बुक. Look at here. Question number 8. Point 1. Fill in the blanks with double words from the box below. यहाँ पे आपको सम वर्ड्स दिए गए हैं, ये अब आपने खुद करने हैं बिकॉज मैं बहुत सारे वर्ड्स आपको सिखा चुकी हूँ. नाउ स्टूडेंट यू हैव टू डन योर वर्क बाय योर सेल्फ. क्वेश्चन नंबर पेज ये है आपका वर्कबुक. ठीक है, वर्कबुक पेज नंबर 12. क्वेश्चन नंबर H1 पार्ट 1 एंड H2 पार्ट 2. ओके बेटा, यहाँ पर आपको नजर आ रहे होंगे. ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स विथ डबल वर्ड्स फ्रॉम द बॉक्स. वो ईट वी. ठीक है, यहाँ पर आपने देखना है. लुक एट हियर, मैं आपको वर्बली करवा देती हूँ. ठीक है, देयर आर 2 cars parked in the dash. उन्होंने कहा है 2 cars हैं और वो कहाँ पर पार्क्ड हैं. there are 2 cars. कार्स को हम कहाँ पार्क करते हैं? स्ट्रीट. ठीक है, स्ट्रीट में पार्क करते हैं. स्ट्रीट में गली, रोड जिसे हम बोलते हैं. ठीक है, इट इज़ सो नाइस टू डैश यू. इट इज़ सो नाइस टू डैश यू. यहाँ पे आएगा ईट मीट. मीट मीन मिलना, कि मैं आपसे मिलके अच्छा लगा. देन थर्ड, देयर इज अ डैश ग्रोइंग इन माय गार्डन. अब यू नो ग्रोइंग क्या करते हैं? सीड. तो हम यहाँ पर लिखेंगे एस ईट सीड. द बर्ड वाज सिटिंग ऑन अ डैश. बर्ड जो है वो कहाँ पर सिट है? ट्री पर सीट है. कैन यू डैश द ट्रेन? कैन यू सी सी. आई वॉज स्टंग बाय अ डैश. बी की साउंड होता है बी. ठीक है, बी ने मतलब वो जो शहद की जो मक्खी होती है, बी हम बोलते हैं ना, जिसे जो हमें काट लेती है, वो कह रहे हैं स्टंग मीन होता है काट लेना, डंक मारना. I sowed a dash in my garden. Okay. Seed. Okay students, question number H on part 1 मैंने करवा दिया. question number H part 2 ये मैचिंग है, ये आपने खुद करनी है. ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट है, आज आपने काफ़ी मज़े की चीज़ें की. देन है क्वेश्चन नंबर E. राइट 1 सेंटेंस ईच अबाउट द एनिमल, द फ्लावर एंड द वेजिटेबल यू लाइक द बेस्ट. अब हम करेंगे यहाँ पे आई लाइक. आपने सबसे पहले राइट करना है आई लाइक. आपको जो भी एनिमल पसंद है, कौन सा एनिमल आपका फेवरेट है, आपने उस एनिमल के अबाउट राइट करना है. ओके स्टूडेंट, लाइक आई लाइक कैट. ओके, आई लाइक कैट. आपने अपने कैट लिख दिया. आई लाइक सनफ्लावर और फ्लावर. ओके, आई लाइक फ्लावर. देन है आई लाइक वेजिटेबल, जो सी भी आपको पसंद है. आई लाइक कैरेट. ओके, आई लाइक. ओके स्टूडेंट्स, नाउ डू योर वर्क nicely and neatly. Do your work by yourself. I hope you understand it. Goodbye everyone. Take care of yourself. See you again in the next lesson. Allah Hafiz beta.